आज हम इस दोस्तों सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन को चेक करने के लिए आए थे दोस्तों की जो कि सैमसंग की है दोस्तों। तो इसमें दोस्तों कस्टमर का ये कहना है कि जब भी हम इसमें कपड़े वॉश कर रहे हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा आवाज़ करती है दोस्तों। तो हमने इसको चेक किया तो इसमें दोस्तों कोई भी साउंड प्रॉब्लम नहीं थी दोस्तों। तो ज़्यादातर दोस्तों हमारी जो साउंड प्रॉब्लम है वो किस वजह से आती है तो दोस्तों जब हमारा गियर बॉक्स है वो ख़राब होता है तो उसकी वजह से दोस्तों हमारी जो साउंड की प्रॉब्लम है मेन वही रहती है दोस्तों। तो कई केस में दोस्तों परसिलेटर के अंदर एक वुश लगा होता है, अगर वो ख़राब हो तो उस वजह से भी साउंड प्रॉब्लम आती है। तो या फिर दोस्तों कई केस में मोटर ख़राब होने की वजह से भी साउंड प्रॉब्लम आती है। तो बट इसमें दोस्तों कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी। ये हमने स्पिन मोड पे भी चला कर देखी और वॉश पे भी चला कर देखी और हमें इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं दिखी। तो बाकी दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि वॉशिंग मशीन का गियर बॉक्स कैसे चेंज करें उसकी वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक दोस्तों मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो उसे जाकर आप देख सकते हैं।